हेलो फ्रेंड्स, आप सभी को मेरी तरफ से ठंडी ठंडी गुड मॉर्निंग। वैसे आप लोग के वहाँ ठंड पड़ रही है कि नहीं बताना। आज हम सुबह सुबह हमारे खेत में गए थे जहाँ हमने लेटस के पौधे बोए थे, तो व्यू एकदम ही कोहरे वाली थी। एंड हम आपको एक चीज़ ही दिखाने वाले हैं, आप लोग देख सकते हैं या नहीं पता नहीं, लेकिन इस पुल की जो आप लोग पानी देख रहे हैं ना, वहाँ से थोड़ी थोड़ी धुआं निकल रही है। मतलब सुबह का पानी में यहाँ का बहुत ही ज़्यादा गुनगुना होता है, थोड़ा थोड़ा गर्म होता है, और तो नहाने में बहुत ही मज़ा आता है सुबह सुबह। मतलब ठंडे पानी से ज़्यादा तो ये अच्छा है। तो यही नेचर की प्यारी सी व्यू मैंने आप लोग को दिखाने की कोशिश की। एंड प्लीज़ बताना कैसा लगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।